अभी कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश के पीलीभीत गांव से एक कमाल की वीडियो सामने आई, जिसमें आप देख सकते हो कि दुनिया का सबसे पावरफुल जीव टाइगर मजे से धूप सेक रहा है। दरअसल इस गांव से 5 किलोमीटर दूर ही जंगल है, वहां से भागकर ये गांव में आ गया, फिर आराम से दीवार पर बैठ के धूप लेने लगा। लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि आसपास करीब 500 लोग हैं और इतने शोर शराबे के बीच बिल्कुल शांत है। यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो इतने शोर शराबे और हल्ले के बीच टाइगर शांत है और इंसान अशांत है। वैसे अब सोचने वाली बात यह है कि इतने सारे लोग टाइगर से 10 मीटर की दूरी पर क्या सोचकर खड़े हैं। इन्हें लग रहा होगा कि ये जगह तो दुनिया की सबसे सेफ जगह है, टाइगर हम पर हमला ही नहीं कर सकता, हमला करेगा तो